करके चेक जरूर करना। और एक चीज और है इसमें मैडम कि जो भी हम इसमें चाहे कुकिंग करते हैं उसमें दाल सब्जी वगैरह के लिए हमें तड़का लगाना होता है, तो छोंक तड़का जो होगा वो आप बाहर रखना और उसके अंदर मटेरियल सब मिक्स करके अंदर रख देना, राइट। अच्छा। फिर उसके बाद आप इसको माइक्रो की पावर स्टार्ट टाइम और स्टार्ट। अच्छा। अब आप ये पूछोगे सर इसमें कितना वेट रख सकते हैं, कितना टाइम हम दे सकते हैं? नहीं दाल हमारी बनी बनाई आप गरम करके जो तड़का बाद में जो डालना होता है ना, है ना, वही चीज आप कहना चाह रहे हैं। तो बेसिकली क्या है कि इसमें टाइमिंग आपकी बुक में मेंशन है और कितना मैक्सिमम वेट इसमें रख सकते हैं, आधी किलो से ज्यादा, ठीक है। स्टॉप करो और चेक करो। नेक्स्ट फंक्शन है, एक बार प्रेस करेंगे माइक्रो मोड, सेकंड बार प्रेस करेंगे तो ग्रिल। ग्रिल का काम होता है रोस्ट करना, ब्रेड, समोसा, पनीर टिक्का, चिकन टिक्का, जो कि हम उसको बना के रोस्ट करना चाहते हैं। तो उसके लिए ना इसमें ये एक ना स्टिक स्टीकी है, ठीक है। जब भी हमें कोई चीज में रोस्टेड के लिए होता है ना लिक्विड में, अगर वो टपके तो आप इस पीस बना के इसके अंदर लगा देना, जैसे कि पनीर टिक्का, राइट। ओके, बना के इसको यहाँ लगा देना अंदर। अब मैडम जी इसके अंदर ना ये चीज जब ये रोटेट होती है तो नीचे वो लिक्विड में टपक भी सकती है, तो उसके लिए ना नॉन स्टिक तवा भी रख सकते हैं। अच्छा। अब इसको बंद कर देंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, ग्रिल 2 बार प्रेस और यहाँ पे टाइम और ये स्टार्ट, ये रोस्ट। टाइम हमें अंदाजन लगाना पड़ेगा या फिर ये आपने अंदाजा? देखो बुक में भी मेंशन है इसके अंदर कि हम जिस चीज को बना रहे हैं, रोस्ट कर रहे हैं, उसमें कितना टाइम दिया है, उसको आप रोस्ट करने के लिए टाइम देंगे। एक आइडिया भी होता है, बीच में चेक कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे एक रॉड चलती है, देखना थोड़ी देर अंदर जाके इसमें उसकी रेंज आती है नीचे तक, उसके अंदर से जो आइटम रेंज होती है वो रोस्ट होता है और रेड। तो इसलिए आप इसको स्टॉप करके चेक जरूर करते रहो, नहीं तो भाई। अब इसको एक बात बताओ, निकालने कैसे? इसको निकालना है इसके थ्रू, हाथ यूज नहीं करना है। ओके, हाँ, अगर गरम आप होगा। यूज करोगे तो गर्म होगा। एक चीज और है, सबसे पहले अपनी सेफ्टी रखनी है। हैंड ग्लव्स आता है मार्केट में मिलेगा, उसको आप पहन के यूज करना, नहीं तो कोई चीज जल भी सकती है, राइट। मतलब कि हाँ, ठीक है। अरे ठीक, ये ऐसे बड़ा ये तो उससे भी नहीं, ठीक है। मेन तो ये पनीर टिक्का। हाँ, इसके अंदर जो रैक दिया, हाई रैक एंड लो रैक, इसके लिए यूज होता है ये स्टैंड। ये भी रोस्ट का आइटम करता है, लेकिन कुछ चीज हमारी रोटेड वाली नहीं होती तो हम इस पे भी रख के जैसे ये अब ये करना है तो इसको हम यहाँ पे इसको यूज कर सकते हैं डायरेक्ट। इसके अंदर जो चीजों की लिक्विड में उसमें रहेगी, नहीं तो आप इसको डायरेक्ट निकाल लो। आप छोटे वाला रैक भी रख सकते हो, ठीक है। मतलब जिसको ऊपर से भी हमें हीट देनी है, उसके लिए बड़ा रैक ले लो। होता है कुरकुरा करना, ठीक है। और अब इसके अंदर हम रखते हैं इसको ग्रिल, तो टाइम और स्टार्ट। ये रोस्टी हो रहा है, सेम रोस्टेड आइटम है ये। मैं तो ये चीज बता रहा हूँ कि कैसे यूज होना है। लेकिन एक चीज और भी है मैडम जिसमें, अब ये बर्तन जो है ना आपके मेटल में है, 1 2 3 4 ये मेटल है। ये ग्रिल और कन्वेक्शन में चलता है, माइक्रो मोड में या हीटिंग मोड में नहीं चलेगा, राइट। देखो अभी एक फंक्शन में बताऊंगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। GC और GC2, ठीक है। ये तो केक वेक के लिए, बेकिंग के लिए 180 बोरोसिल का बाउल या पिज्जा बनाने के लिए प्लेट का यूज करेंगे आप। लेकिन उससे पहले हमें इसके अंदर क्या करना होता है मैम, कि हमें जो चीज हम बेक करने जा रहे हैं उसका कितना डिग्री टेम्परेचर है वो आपको ब्रेड करना है। एग्जांपल पिज्जे के लिए एक बेस आता है मार्केट में बना बनाया, रेडी करके उसको बना के तैयार रख लो बाहर, चीज वगैरह जो भी डालना है, राइट। उसके बाद आप यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 2 3 ये है कन्वेक्शन। अब हमें ये मालूम होना चाहिए इसमें कितना टेम्परेचर है, 180 डिग्री सेल्सियस, 190 या 200 डिग्री से। एग्जाम्पल में 200 किया हमने तो रोटेट करना होगा आपको, लेकिन मैक्सिमम कितना है 230, बैलेंस माइनस बचा 40 डिग्री, यानी कि 40 डिग्री टेम्परेचर से और 230 डिग्री टेम्परेचर इसमें मैक्सिमम है और मिनिमम से, राइट। लेकिन इस 40 डिग्री टेम्परेचर में भी कोई आइटम ऐसा होगा जो बेक होता है और 230 भी है। पिज्जे के लिए 180 से लेकर 200 डिग्री टेम्परेचर होता है, मैं उसको 200 टेम्परेचर कर दिया। अब ये कह रहा है स्टार्ट, ये टाइम स्टार्ट। अब मुझे बताओ टाइम दो, स्टार्ट कर दूं?
टाइम भी देना पड़ेगा थोड़ा सा, हम अगर क्यों अभी बताओ फिलहाल टाइम दूँ स्टार्ट करूँ, फिर मैं बताऊंगा मैडम जी। आप टाइम दीजिए। आप टाइम मत देना, इसे स्टार्ट कर देना, प्रीट पे चला जाएगा वो। अगर हम टाइम देके स्टार्ट करेंगे तो मैडम प्रीट नहीं होने का अंदर से वो। एग्जाम्पल यही पे है, अगर हम किसी शादी पार्टी में जाते हैं फंक्शन में और वहाँ पर खाना के यूज़ के लिए जब पार्टी जाती है तो राइट हैंड पे कोने पे ना तंदूर वाला होता है। उस तंदूर को वो पहले से हीट करके रखता है, जब उसके अंदर नान लगाता है तो वो फटाफट नान निकाल के दे देता है। अगर पार्टी के सामने उसको हीट करना लग जाए तो पार्टी वहाँ से चली जाती है। राइट, तो इसका मतलब उसको प्रीहीट करना बहुत जरूरी है, समझ गए। ये अपने आप को प्रीहीट करेगा, जैसे ही टेम्परेचर के अंदर आएगा 200 डिग्री सेल्सियस, आप अपना पिज्जा रेडी करके रखोगे बाहर, यहाँ पे ब्लिंक करेगा, शो करेगा, बीप के अच्छा, हमें प्री हीट करके रखना पड़ेगा, मतलब पहले से अंदर की हीटनेस जो है वो पहले से हमें कवर अप करके रखनी है। इसके बाद टेम्परेचर आएगा, इसे स्टॉप करेंगे आप। इस केस में आपको अपनी सेफ्टी बरतनी है, इसमें हैंड ग्लव्स पहन लेना क्योंकि अंदर टेम्परेचर बहुत हो जाएगा अपना। ओह, अगर 200 डिग्री का टेम्परेचर का मतलब है आग में हाथ देना, मतलब कि बहुत ज्यादा हीट है अंदर, तो आपको ग्लव्स पहनना है, मार्केट से ले लेना, इतना बड़ा आएगा हाफ वाला, उसे पहनो, पीछे उठा लो यहाँ से आप, ठीक है मैडम जी। इसको यहाँ से पीछे उठाओ और इसके अंदर कर रहे हैं, इतना हाथ अंदर जाएगा ना आपको। अब इसके बाद क्या करेंगे, अब आपको यहाँ से टाइम देना 10 मिनट, मैक्सिमम टाइम 10 मिनट का ही होता है, 10 सेकंड बाद स्टार्ट। अच्छा, पहले हमने 180 डिग्री तो वो डिग्री सेल्सियस पे तो था ही, मान के चलो हमने 200 पे भी कर दिया, 180 पे रहने दिया। फिर हमने पहले प्री हीटिंग पे करा, फिर हमने पहले प्री हीटिंग करने के बाद हमने पिज्जा को जो बेक बना आएगा पहले जो आप सेट किया, उसके बाद आप उसको स्टॉप करोगे, स्टॉप करके फिर हमें ग्लव्स पहन के अपना जो पिज्जा है वो अंदर रखना पड़ेगा। फिर उसके बाद हमें टाइमर सेट करना पड़ेगा, मान के चलो हाँ, मान लो 10 मिनट दे दो, जो भी दे दें, और उसके बाद उसमें बीच बीच में चेक कर लो कितना। बीच में नहीं हो, बल्कि मेरे हिसाब से जब उसका 5 मिनट रह जाए, ये 6 मिनट रह जाए, तब उसको चेक कर लो बस। उसके बाद आपका एक आइडिया हो जाता है कि इसके अंदर ये आइटम बन गया। कम से कम 10 मिनट नीचे क्रस्ट करने के लिए 10 मिनट लेता होगा। 10 ही मिनट बनाया है, 10 मिनट बन जाएगा, ठीक है। अब आप केक बनाएंगे तो केक के लिए आपको बोरोसिल का बाउल यूज करना है, राइट। इस तरीके से हमारा पिज्जा रेडी होता है। स्टॉप, मतलब वो हैंड ग्लव्स हमारे लिए बहुत जरूरी है पहले लेना, अगर हम पिज्जा बना रहे हैं तो। देखो इसमें ना एक फंक्शन है कॉम्बी, 1 2 3 4 5 GC1 माइक्रो एंड ग्रिल, सिलेक्ट करो माइक्रो। इसका वर्क है मैडम जी, अगर